बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय किचन। मैं हूं शेफ़ हफ्सा और आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही डिलीशियस से चिकन टिक्का आलू टिक्की की रेसिपी लेके आई हूं, जिसको हम एक बहुत ही यमी से सॉस के साथ बनाएंगे। इसका कॉम्बो इतना परफेक्ट होता है ना, ये कबाब इतने यमी बनेंगे ना कि आपको मज़े ही आ जाएगा। तो रेसिपी का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बर्तन में थोड़ा सा पानी रखेंगे। इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून नमक और इसमें आधा किलो आलू ऐड कर लेंगे। अब कवर करके हम आलू को बॉईल कर लेंगे। अब हमें चाहिए हाफ चिकन ब्रेस्ट। इसका वेट होगा 250 ग्राम्स। इसको सिंपल हम थोड़े से बड़े पीस में इस तरीके से कट कर लेंगे। आधे चिकन ब्रेस्ट को बिल्कुल इसी तरीके से कट करना है। अब चिकन को हम ऐड करेंगे एक बर्तन में। इसमें ऐड करेंगे सबसे पहले हाफ टी स्पून सॉल्ट, 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी, 1 टेबल स्पून वाइट विनेगर यानी कि सफ़ेद सिरका, 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टेबल स्पून घी। अब इस सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चिकन पे पूरे मैरिनेशन को अच्छे से रब कर लेना है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम एक पैन में थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे ये चिकन को एक तरफ से हम 1 से 2 मिनट के लिए पकने देंगे और फिर दूसरी तरफ से इसको पकाएंगे। इस स्टेप से होगा ये कि चिकन में जो भी पानी वगैरह होगा वो एकदम ड्राई हो जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप पानी और इसको कवर करके चिकन को लो फ्लेम पे हम 20 से 25 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो जी चिकन को यहाँ पे तकरीबन मैंने 25 मिनट के लिए पकाया है। चिकन अच्छे से कुक हो गई है। अब ना हम एक मैशर की मदद से इस तरीके से अच्छे से ना चिकन को मैश कर लेंगे। तो इस तरीके से सिंपल चिकन श्रेड हो जाएगी। चाहे तो ये वाला स्टेप आप फोर्क से भी कर सकते हैं। अब जो हमने आलू बॉईल करने के लिए रखे थे वो अच्छे से बॉईल हो गए हैं। सिंपल उसको इस तरीके से मैश कर लेंगे। आलू को हमने नमक डाल के बॉईल किया था तो ये परफेक्टली सॉल्टी होंगे, बहुत ही टेस्टी से होते हैं ये। अब हम इसमें तमाम श्रेडेड चिकन ऐड कर लेंगे और साथ में इसमें 2 टेबल स्पून फाइन चॉप करके हरी धनिया ऐड करेंगे। अब हम इसको बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें कोई भी एडिशनल एक्स्ट्रा मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चिकन में ऑलरेडी तिक्के मसाले का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और साथ में जो आलू थे वो भी नमकीन थे। तो हम जो तमाम इंग्रेडिएंट्स को आपस में मिक्स करेंगे तो एक परफेक्ट टेस्ट आएगा। तो मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम सिंपल इसके कबाब बना लेंगे, इसकी टिक्कियाँ बना लेनी है। तो इस तरीके से देखें परफेक्टली टिक्की बन जाएगी। अब हम एक बोल में ऐड करेंगे एक अंडा। इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च और हल्का सा नमक। साथ ही इसमें ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून दूध और अच्छी तरह से अंडे को फेंट लेंगे। अब जो हमने आलू टिक्की बनाई थी उसको हम डिप करेंगे इस तरीके से अंडे वाले बैटर में और सिंपल उसके बाद इसको शैलो फ्राई कर लेंगे इस तरह। अच्छे से एक तरफ से इसको ब्राउन और क्रिस्पी होने देना है और फिर इसकी साइड चेंज करके इसको दूसरी तरफ से भी अच्छे से ब्राउन और क्रिस्पी होने देना है। इतनी कोई अमेजिंग महक आ रही है ना किचन में, बहुत ही यमी जो है ये बन रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इसको निकाल लेंगे। इसके साथ सर्व करने के लिए हम एक बहुत ही डिलीशियस सॉस बनाएंगे। उसके लिए हम एक ग्राइंडर जार में ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून धनिया पत्ता, 2 टेबल स्पून पुदीना पत्ता, 1 हरी मिर्च, हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, चुटकी भर नमक, चुटकी भर काली मिर्च पाउडर, आधा कप ताज़ी मीठी दही और लास्ट में सीक्रेट इंग्रेडिएंट 1/4 कप मेयो। इससे बहुत ही डिलीशियस फ्लेवर आएगा इस सॉस में। अब हम सबको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पे बहुत ही डिलीशियस सा हमारा रायता सॉस जो है वो रेडी हो जाएगा। अब मज़ेदार सी चिकन टिक्का आलू टिक्की को हम सर्व करेंगे यमी से सॉस के साथ। ये इतना मज़ेदार और यमी बनता है ना कि अगर आप एक दफ़ा इसको इस तरह बना ले तो हर दफ़ा इसी तरीके से बनाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप चाहें तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।